أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome students of class second year at Cambridge International Science College in online classes Gentlemen we are going to perform our segment of phrasal word and idiomatic expressions So today our first phrasal verb is eat an humble pie Eat an humble pie. बेइज्जती बर्दाश्त करना तजलील बर्दाश्त करना Do not be arrogant. Arrogant कहते हैं बहुत ज्यादा जो घमंड करता हो गुरूर करता हो Arrogant, A-R-R-O-G-A-N-T. Don't be, ये do not be arrogant. Do not be arrogant. A-R-R-O मगरूर मत हो जाओ लेस्ट यू शुड ईट ए हम्बल पाई लेस्ट यू शुड ईट ए हम्बल पाई फ्यू एंड फार बिटवीन अगर आपके जेहन में हो चैप्टर नंबर अल्बन थ्री है वो एंड ऑफ द टोम बाय डेविड डाइचिस उसमें हम ये पढ़ चुके हैं फ्यू एंड फार बिटवीन कभी कभार शाजो नाजा फ्यू बिटवीन कभी कभार शाज़ो नाज़र ही ऑलवेज कम्स टू स्कूल फ्यू एंड फार बिटवीन ही ऑलवेज कम टू स्कूल और कॉलेज ही ऑलवेज कम टू स्कूल और कॉलेज Few and far between. Shazuna. Fall out. Ladna, jhagadna. लड़ना झगड़ना फॉलो आउट ही फॉलो आउट विद मी फॉर नथिंग ही फॉलो आउट विद मी फॉर नथिंग नेक्स्ट है फ्लाई इन द ऑइंटमेंट Fly in the ointment, O-I-N-T-M-E-N-T. Fly in, मामूली परेशान हो जाना परेशानी His poor English proved proved a fly in the ointment.
कब? ड्यूरिंग द इंटरव्यू। His poor English proved a fly in the ointment during the interview. Or lost hair from hand to mouth. वो मुश्किल गुजर औकात करना, तंगदस्त। From hand to mouth. Poor people live from hand to mouth. The poor people live from hand to mouth. इसके बाद जो दोबारा एक देख लें, eat an humble pie. बेइज्जती बर्दाश्त करना। Do not be arrogant, lest you should eat a humble pie. Few and far between. कभी कभार शाज़ो नाज़र। He always come to school or college, few and far between. Follow, लड़ना झगड़ना. He fell out with me for nothing. He fell out with me for nothing. Fly in the ointment, मामूली परेशानी. His poor English proved a fly in the ointment during the interview. Or from hand to mouth. The poor people live from hand to mouth. This is all about our phrasal verbs. और इसके बाद हमारा जो चैप्टर है, इससे प्रीवियस चैप्टर नंबर 7, उसका एक क्वेश्चन जो है वो बकाया रहता है लिखवाना आपको. ये है क्वेश्चन नंबर 6 बनते हैं जी मेरे पास. और Give as many examples as you can to show that Leacock was feeling completely lost in the bank all the time he was there. कहते हैं आप जितनी examples, मिसालें दे सकते हैं, दे to show, ये बताने के लिए, that Leacock was feeling completely lost, कि वो बैंक में जाके मुकम्मल तौर पर बुखलाट का शिकार हो जाता था. इन द बैंक ऑल द टाइम ही वाज देयर, जितना भी वक्त वो होता था वहां पे, वो बुखलाट, घबराहट, परेशानी का शिकार हो जाता. तो ये क्वेश्चन है जी, इसका आंसर लिख लीजिए और फिर आगे चलते हैं इंशाल्लाह हम नेक्स्ट चैप्टर पे. ये क्वेश्चन नंबर 6 है और चैप्टर नंबर हमारा ये चल रहा है 7, My Financial Career by Stephen Leacock. तो क्वेश्चन नंबर 6 जो है इसको अपने पास नोट कर लें जी. कहते जी, होल स्टोरी इज रिप्लीट विद एग्जाम्पल्स ऑफ हिज नर्वसनेस. द होल स्टोरी Replete with, full of, भरा हुआ ना. The whole story is replete with examples of his nervousness. His nervousness. First of all, as soon as he entered the bank.
soon as he entered the bank, he felt lost. कंफ्यूज हो जाता है. देन हिज इंसिस्टेंस इंसिस्टेंस इसरार देन हिज इंसिस्टेंस ऑन सीइंग द मैनेजर्स अलोन फिर उसका यह इसरार कि मैं मैनेजर को अकेले मिलना चाहता हूं अलोन मेड हिम मोर नर्वस. और ज्यादा उसे जो है वो परेशान कर देता है. द मैनेजर्स इंसल्टिंग बिहेवियर The manager's the manager's insulting behavior towards him and his interaction and his interaction with the clerk also increased his nervousness. His writing of the check and receiving his money receiving his money from the clerk also show his nervousness. Last question tha ji iska चैप्टर नंबर 7 का. द होल स्टोरी इज रिप्लीट विद एग्जाम्पल्स ऑफ हिज नर्वसनेस. एज सून एज ही एंटर्ड द बैंक ही फेल्ट लॉस्ट. देन हिज इंसिस्टेंस ऑन सीइंग द मैनेजर्स अलोन मेड हिम मोर नर्वस. द मैनेजर्स इंसल्टिंग बिहेवियर टुवर्ड्स हिम एंड हिज इंटरेक्शन विद द क्लर्क ऑल्सो इंक्रीज हिज नर्वसनेस. His writing of the check and receiving his money from the clerk also show his nervousness. This is all about chapter number 7. Iske baad hamara next chapter. Ummeed hai ki aapne isko phrasal verb bhi likh liye honge aur ye jo question tha chapter number 7 ka last bhi likh liya hoga. तो इसके बाद हम चलते हैं आगे अपना जो नेक्स्ट चैप्टर है उस पे. दैट इज चाइनास वे टू प्रोग्रेस. चाइना तरक्की की शाहराह पर ये हमारा टॉपिक है जी. चाइनास वे टू प्रोग्रेस.
चाइना तरक्की की शरह पर, गैलिज़ो GALEZO गैलिज़ो खातून है, ठीक है, सैन थेली SNTINI चाइनाज वे टू प्रोग्रेस बाय गैलिज़ो सेंट, खातून है जिसने ये आर्टिकल जिसको कंपोज किया है। इसका जो पहला पैराग्राफ है, इट हैज हिडन मीनिंग्स, थोड़ा सा आपको ज्यादा तवज्जो की जरूरत होगी, फिर उसके बाद तो नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन ये तो उसका फर्स्ट पैराग्राफ है, इसमें थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा जो अटेंशन है वो उसकी जरूरत है। तो आए जी इसकी तरफ आते हैं, चाइनाज वे टू प्रोग्रेस, वर्ड सिनोनिम्स साथ साथ करते जाएंगे जी। फॉर 22 ईयर्स चाइना ले फॉर गॉटन एंड वॉज इवन कंफ्यूज्ड विद स्मॉल आइसलैंड, बात तो चल रही है, वन ऑफ इट्स प्रोवेंसेस एंड द फ्लेक्सिबल चाइनीज बंबो कर्टन वॉज काउंटेड बाय वेस्टर्न कर्टन ऑफ रिजिड डिसरिगार्ड। फॉर 22 ईयर्स 22 साल तक ये जो मगरब का सलूक है चाइना के साथ, व्हेन चाइना केम इनटू बीइंग एंड हाउ द वर्ल्ड ट्रीटेड, किस तरीके से वर्ल्ड ने जो है दुनिया ने इसके साथ सलूक किया, तो वो इस पैराग्राफ में ये बता रहा है। फॉर 22 ईयर्स चाइना ले फॉरगॉटन, फॉरगॉटन नेग्लेक्टेड, फॉरगॉटन भुला देना, फॉरगॉटन FRGOTTN। फॉर 22 ईयर्स चाइना ले फॉरगॉटन, कहते 22 साल तक चाइना को बिल्कुल भुला दिया गया, नजरअंदाज कर दिया गया, अंधेरे में रखा गया। एंड वॉज इवन कंफ्यूज्ड, बल्कि इसको गड़बड़ कर दिया गया, कंफ्यूज्ड मिक्स्ड गड़बड़ कर देना, मिला देना विद स्मॉल आइसलैंड, अपने ही जो इसका एक आइसलैंड था उसके साथ इसको गड़बड़ कर दिया गया, इसको नजरअंदाज किया गया। वन ऑफ इट्स प्रोविंसेस जो इसी के जो मुख्तलिफ सूबे थे उनमें से एक था, तो कहते इसको उसके साथ जो है वो खल्त मल किया गया, गड़बड़ किया गया। एंड द फ्लेक्सिबल चाइनीज बम्बो, फ्लेक्सिबल इट शोज देयर पॉलिसी देयर प्लान एंड द फ्लेक्सिबल चाइनीज बम्बो, बम्बू तो बांस को कहा जाता है, सॉर्ट ऑफ प्लान, तो कहते हैं एंड द फ्लेक्सिबल चाइनीज बम्बो, यानी चीनियों की जो नरम खुई की, नरम रवि की जो पॉलिसी थी, तो यहां फ्लेक्सिबल लचकदार सॉफ्ट नरम चाइनीज बम्बो, चाइनी जो बैंबू था एक प्लांट, जैसे बांस फ्लेक्सिबल होता है उसी बात करता है, तो फ्लेक्सिबल एडाप्टेबल लचकदार एंड फ्लेक्सिबल चाइनीज बम्बो BAMB WO प्लॉट, बांस को कहा जाता है। और कहते हैं चीनियों ने
एक जो लचकदार पॉलिसी थी डे अटॉपिक अडॉप्टेड ए फ्लेक्सिबल पॉलिसी, चीनियों ने एक जो लचकदार पॉलिसी थी हिकमत अमली थी वो अपनाई। एंड चाइनीज एंड फ्लेक्सिबल चाइनीज बम्बो कॉर्टन कहते हैं जो चीनियों की ये लचकदार पॉलिसी वाला ये जो कॉर्टन था पर्दा था दैट वॉज इनकाउंटेड बाई वेस्टर्न कॉर्टन ऑफ रिजिड डिसरिगार्ड। यानी क्या क्या कहना क्या चाहता है कि चीनियों की जो पॉलिसी थी दैट वॉज फ्लेक्सिबल, लेकिन उनके सामने उन्हें सामना किस चीज का था, उन्हें मगरब का जो एक इंतहाई बेमुरवती बेतनाई रिजिड डिसरिगार्ड कहते हैं इस रवैये का उन्हें सामना था। यानी आप देखें आप किसी की तरफ जो है वो कॉपरेट एक्सटेंड करते हैं, ठीक है, तो आगे से जो जवाब जो है अगर आपको वो रिजिड डिसरिगार्ड में मिलता है, बेतनाई की सूरत में मिलता है, उस मोहब्बत की उस टोन की सूरत में नहीं मिलता तो वो क्या होगा, ऑटोमेटिकली आप एम्बेरस होंगे, परेशान होंगे। तो कहते हैं एंड फ्लेक्सिबल चाइनीज बंबू कॉर्डन, और चीनियों के कहते हैं जो नरम पॉलिसी वाला ये जो एक बंबू था पॉलिसी थी प्लान था हिकमत अमली थी उसका सामना किससे था, दैट वाज काउंटर्ड काउंटर्ड अपोज्ड सामना। अपोस्ट काउंटेड के श्रेणी में आएगा, काउंटेड बाई वेस्टर्न कर्टन ऑफ रिजिड रिजिड सख्त। डिसरिगार्ड इन अटेंशन अदम तवज्जो डिसरिगार्ड इन अटेंशन तवज्जो ना देना अदम तवज्जो का शिकार हो जाना, तो अब बात समझ में आ जानी चाहिए। एंड फ्लेक्सिबल चाइनीज बंबो कॉर्टन वाज काउंटर्ड कहते हैं जो चीनियों की नरम पॉलिसी थी उसका जो मुकाबला था सामना था वो किससे था, मगरब की जो इंतहाई बेमुरवती बेएतनाई वाली पॉलिसी थी कहते हैं उसका मुकाबला उनका था। यानी उनकी जो नरमी थी उसका मुकाबला क्या था, मगरब की जो सख्ती थी उसके साथ था। Then suddenly, फिर अचानक that one fourth of mankind enclosed confined रहते थे in the world's third largest country was brought out of the memory attic chamber कमरे को भी कहा जाता है एनक्लोज कंफाइन मुकैद। देन सडनली फिर अचानक दैट वन फोर्थ ऑफ मैनकाइंड इनक्लोज यानी दुनिया को जो तीसरा बड़ा मुल्क था उसमें जो दुनिया की वन फोर्थ एक चौथाई आबादी रहती थी वॉज ब्रॉट आउट ऑफ द मेमोरी एटिक कहते हैं वो यादों की जो दरीचे थे कहते हैं उनसे बाहर आया सामने आया विद लाउड बैंक लाउड ऊंचा बैंक धमाके को कहते एक ऊंचे धमाके के साथ। द चाइनीज मे हैव इंट्रोड्यूस्ड द स्माइल पॉलिसी कहते हैं ये हो सकता है कि नरम पॉलिसी जो है वो चाइनियों ने उन्होंने अपनाई। द चाइनीज मे हैव इंट्रोड्यूस्ड स्माइल पॉलिसी मीन नरम फ्लेक्सिबल कहते हैं चीनियों ने ही जो नरम रवैया था वो अख्तियार किया। बट द एक्सीडेंटल्स ओ डबल सी आई डी एन टी एल एस एक्सीडेंटल्स वेस्टर्न यूरोपी ममालिक बट द एक्सीडेंटल्स लेकिन जो मगरबी ममालिक थे सर्टनली लॉन्च्ड
द वॉर्म हग लॉन्च स्टार्टेड शुरू किया। स्टार्टेड वॉर्म हग, वॉर्म कहते हैं गर्मजोशी के साथ, हर्ट हग, हग कहते हैं एम्ब्रेस, गले मिलना। द चाइनीज में हैव इंट्रोड्यूस दिस स्मॉल स्माइल पॉलिसी, कहते हैं चीनियों ने ही ये लचकदार पॉलिसी रवैये का जो है वो क्या किया, उसको मुतारफ करवाया। बट द ऑक्सीडेंटल सर्टनली लॉन्च द वॉर्म हग, लेकिन अब 22 साल के बाद जो मगरबी मालिक थे कहते हैं उन्होंने बड़ी गर्मजोशी के साथ जो है वो चीन को गले लगाया। द क्राउड ऑफ ऑफिशियल विजिटर्स, विजिटर स्कॉलर, ऑफिशियल गवर्नमेंटल, गवर्नमेंट की सतह पर, हुकूमती सतह पर विजिटर स्कॉलर्स, ऑफिशियल गवर्नमेंट, द क्राउड ऑफ ऑफिशियल विजिटर्स टू पीकिंग। अब हालत क्या थी कि जिस मुल्क को 22 साल तक नजरअंदाज किया जाता रहा, अब 22 साल के बाद क्या हुआ, द क्राउड ऑफ ऑफिशियल विजिटर्स टू पीकिंग, अब पीकिंग जाने वाली जो सरकारी वफूद की कहते हैं हजूम थे परफॉर्मिंग ए डिवोटेड किसी पिलग्रिमेज, डिवोटेड लॉयल वफादारी, किसी पिलग्रिमेज कहते हैं मुकद्दस यात्रा, होली जर्नी, कुसी होली जर्नी, मुकद्दस सफर, मुकद्दस यात्रा। द क्राउड ऑफ ऑफिशियल विजिटर टू पीकिंग, कहते हैं आप पीकिंग जाने वाले जो सरकारी वफूद की हजूम थे परफॉर्मिंग ए डिवोटेड कुसी पिलग्रिमेज, वो एक मुकद्दस यात्रा कर रहे थे, घूम रहे थे, इज नाउ मोर न्यूमरस, और अब उनकी जो तादाद थी देवर नंबरलेस, बेशुमार थी उनकी तादाद, बहुत ज्यादा थी। देन द बटालियंस ऑफ ट्रेडर्स, ट्रेडर्स बिजनेसमैन, मर्चेंट्स, बटालियन स्काउट, कहते हैं अब जो पीकिंग जाने वाले बिजनेसमैन थे, ताजर हजरात थे, कहते हैं उनकी जो तादाद थी, उनका जो हजूम था वो तो बहुत ज्यादा था, इज नॉट मोर न्यूमरस देन द बटालियंस ऑफ ट्रेडर्स, कहते हैं जो सरकारी वफूद थे पीकिंग की विजिट करने वाले उनकी तादाद कहते हैं अब उन ताजरों से बहुत ज्यादा थी। हु गो ट्वाइस ईयरली टू ट्रेडिशनल कैंटन फेयर, कैंटन चीन का एक शहर है, फेयर मेले को कहते हैं, तो कैंटन जो है वहां पे जो सालाना एक मेला लगता था, ठीक है, तो वहां पे जो ताजर हजरात जाते थे, ठीक है, हु गो ट्वाइस ईयरली यानी साल में दो दफा। अब जो सरकारी सतह पर चीन को कबूल करने वाले जो वफूद थे उनकी तादाद कहता है इन ट्रेडर से भी, इन ताजर हजार से भी जो कि कैंटन के मेले में साल में दो दफा तो शिरकत के लिए जाते थे, कहते हैं अब उनसे ज्यादा थे, यानी बहुत बढ़ गई थी। 73 ईयर्स ओल्ड चू लाई फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ चाइना, 73 ईयर्स ओल्ड चू लाई विल एंड अप डिसलोकेटिंग दिस प्लेस।
73 ईयर ओल्ड शी लाइफ, कहते हैं आप हालत क्या थी कि 73 साल जो उनका चेयरमैन था चेन लाई विल एंड अप डिसलोकेटिंग हिज राइट हैंड, कहते ऐसा लगता था कि अपना जो उसका राइट हैंड है दाया हाथ है वो डिसलोकेट हो जाएगा, डिसप्लेस हो जाएगा, अपनी जगह से हट जाएगा इफ ही गोज ऑन शेकिंग इट एट द प्रेजेंट रेट, अगर वो मौजूदा शरह से अपने हाथ को मिलाता रहा विद डेलीगेशंस, डेलीगेशन इनवाइस वफूद के साथ, रनिंग इंटू हंड्रेड्स ऑफ पीपल एट ए टाइम, जो एक ही वक्त में सैकड़ों की तादाद में चाइना आ रहे थे, हिज आईज ब्लाइंडेड बाई द कॉन्स्टेंट फ्लैशिंग ऑफ द ऑफिशियल सोवेनियर फोटोग्राफर, ऑफिशियल सरकारी सोवेनियर यादगार फोटोग्राफर्स फोटो कहते, तो कहते ऐसे लगता था कि हिज आईज ब्लाइंडेड, उसकी आंखें अंधी हो जाएंगी, चुंदे आ जाएंगी, his eyes blinded by the constant flashing of the official souvenir photographs, ऐसे लगता था कि जो सरकारी सतह पे की जाने वाली फोटोग्राफी थी यादगार फोटोग्राफी, कहता है उससे चोइन लाई की जो आंखें थी वो अंधी हो जाएंगी, the queue of countries on the waiting list to recognize the People's Republic of China, recognize accept करना कबूल करना, द क्यू ऑफ कंट्रीज ऑन द वेटिंग लिस्ट, जो इंतजार की लिस्ट थी फेरिस्त थी उस पे आप चीन को रिकग्नाइज करने वाले चीन को मानने वाले जो ममालिक थे उनकी जो तादाद थी वो इंक्रीज हो रही थी बढ़ रही थी, द क्यू ऑफ कंट्रीज ऑन द वेटिंग लिस्ट टू रिकग्नाइज द पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना इज ग्रोइंग लॉन्गर, कहते हैं जो हतमी फहरिस्त थी इंतजार की उस पे चीन को जो कबूल करने वाले ममालिक थे, कहते हैं उनकी जो तादाद थी वो क्या हो रही थी ग्रोइंग लॉन्गर, वो बढ़ती जा रही थी, कैसे विद द माउंटिंग अवेयरनेस, लेकिन कैसे बढ़ रही थी माउंटिंग ग्रोइंग बढ़ रही थी अवेयरनेस, इस आगाही के साथ इस इल्म के साथ इस नॉलेज के साथ ऑफ द ऑब्जर्विटी ऑफ द पास्ट, जो मगरब में बेतनाई उनके साथ बरती थी, अब उनकी ये बेतनाई थी अब क्या थी वो उसकी अवेयरनेस होगी, उन्हें उनके इलम में इजाफा हो गया, उनके इलम में आ गया कि हमने जो इसे यूएनओ से बाहर रखा है हमने जिसको तस्लीम नहीं किया तो ये हमने गलती की थी, ये जो अवेयरनेस थी ये अब उनमें बढ़ रही थी, China is growing longer with the mounting awareness of absurdity of the past, oblivion, forgetfulness, भूल जाना, और ए पोलिटिकल गिल्ट या ये कोई सियासी तौर पे जो एक उनसे जुर्म हुआ था अब ये आगाही जो उनके जहनों में बढ़ रही थी, कॉम्प्लेक्स फॉर हैविंग केप्ट चाइना आउट ऑफ द यूएनओ फॉर ए लॉन्ग टाइम, यानी चीन को यूएनओ से एक लंबे अरसे तक अलग रखने की जो एक अवेयरनेस थी आगाही थी वो आप उनमें जो बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और अपने उस जुर्म को वो महसूस कर रहे थे कि हमने चाइना को यूएनओ से 22 साल तक दूर रखे एक क्या किया है पॉलिटिकल जो है वो गिल्ट हमने जुर्म किया है, तो ये कहते हैं आगाही जो उनमें आप बढ़ रही थी, तो अपने लेक्चर का जी यहीं पर इख्तिताम करते हैं, इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपके साथ नेक्स्ट लेक्चर में, तो तब तक के लिए जी इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।